हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे एक्यूप्रेशर का नया वीडियो लेके आई हूँ। और इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरह से हम इस मौसम में ये जो मौसम है ये फ्लक्चुएट हो रहा है, यानी कभी बहुत गर्मी लग रही है, कभी ठंडी लग रही है, बारिश का मौसम है और मौसम में भी काफ़ी नमी है। तो इससे क्या हो रहा है कि मैक्सिमम लोगों को कोल्ड हो रहा है, मीन्स सर्दी जुकाम बुखार, स्पेशली बच्चे इसकी गिरफ्त में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो इस कंडीशन में वो एक्यूप्रेशर के कौन से ऐसे पॉइंट है जिसका यूज़ करके हम इन सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम से बच सकते हैं, या बस यूँ कहें कि हम जो बच्चे दवाइयाँ नहीं खा सकते हैं, जैसे हमारे घर में छोटे छोटे जो बच्चे हैं वो दवा कैसे खाएंगे, तो दवाइयों से हम लोग अपने फैमिली को बचा सकते हैं। और मैं चूँकि एक्यूप्रेशर के कलर थेरेपी के बारे में यहाँ पे बात करने जा रही हूँ, तो मैं सिर्फ कलर से आपके सर्दी जुकाम को ठीक करूँगी। तो सबसे पहले आपको मैं बताऊंगी कि एक्यूप्रेशर में जो हमारी पूरी बॉडी होती है वो हमारे इन हाथों पे होती है। ये हाथ ही हमारे पूरे होल बॉडी होते हैं, जैसा कि मैं पहले के बहुत सारे वीडियोस में बता चुकी हूँ इस चीज़ को। तो चलिए अगेन इस चीज़ को हम बताते हैं। तो ये जो हमारा अंगूठा है, ये अंगूठे का जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है, देखिए ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये जो पार्ट है वो हमारा चेहरा है। और चेहरे में अगर आप अपने चेहरे को टच करेंगे या देखेंगे तो जो निकला वाला पार्ट होता है, जो थोड़ा उठा वाला पार्ट होता है, वो होता है हमारा नोज। तो आप अंगूठे में अगर ध्यान से देखें तो यहाँ पे देखिए हल्का सा उठा हुआ है। जस्ट यही चीज़ हम और उंगलियों में भी देखें, यहाँ पे देखिए ये चीज़ उठा हुआ है, ये सारी उंगलियों में उठा हुआ है। यानी हम कह सकते हैं कि ये जो यहाँ पे उठा वाला भाग है यही हमारा नाक है और ये हमारी गर्दन है। तो ये गर्दन है। अब आपको अगर सर्दी होने वाली है तो पहले क्या होता है, पहले गले में खराश होता है, और गले में खराश होता है तो आपको पता चल जाता है कि आपको सर्दी होने वाली है। तो अगर हम खराश तक ही रोक दें तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें ऑरेंज कलर लेना होगा। ऑरेंज कलर हम क्या करेंगे कि अपने गर्दन वाले पार्ट पे, यहाँ पे हम गर्दन वाले पार्ट में ये जो है यहाँ पे देखिए ऑरेंज कलर हम लगा रहे हैं। अब ऑरेंज कलर ही हम क्यों लगा रहे हैं, इसके पीछे भी रीज़न है। अगर आप जलती हुई आग को देखें तो जलती हुई आग जो है, अगर उसको हम ध्यान से देखें, बहुत धधक रही है अगर आग, तो वो कभी भी रेड नहीं दिखेगी आपको, वो ऑरेंज कलर में दिखती है। तो ऑरेंज कलर मतलब फायर का कलर। तो जब हम अपने गर्दन को हीट देते हैं और अगर हमारे गले में खराश हो रही है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हमारे गले की खराश ठीक हो जाती है। यानी सर्दी का जो पहला पड़ाव होता है गले की खराश, वहीं पे हम सर्दी को ठीक कर देते हैं। अगर आपने ये नहीं किया या किया भी तब भी अगर आपको सर्दी लग गई है और रनिंग नोज बहुत ज़्यादा हो रहा है आपको, तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, आप अपने अंगूठे का सबसे जो यहाँ पे उठा वाला पार्ट है आप उसको देखें और इस तरह से अपने नोज को आप हीट करें। चूँकि रेड कलर फायर का प्रतीक है, तो देखिए हमने हीट किया। अब मैंने बताया था कि आपके 5 उंगलियों में है, तो आप यहाँ पे लगाइए। इससे क्या होगा, जस्ट 2 सेकेंड या 3 सेकेंड में आपका जो रनिंग नोज है वो तुरंत बंद हो जाएगा। और सर्दी कहने को तो हम लोग पहले यही कहते थे कि ये कोई बीमारी नहीं है, लेकिन जब से कोविड आया है ये सर्दी भी हम लोगों को डराने लगा है। तो इस तरह से हम लगा के और जो रनिंग नोज हमारा हो रहा है उसको हम रोक सकते हैं। ये सिर्फ एक हाथ में नहीं, ये बोथ हैंड में आपको करना है, दोनों हाथों में करना है। इस तरह से एटलीस्ट हम सर्दी अगर होने वाली है उससे हम लोग बच सकते हैं। आगे भी नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं फीवर पे बात करूंगी कि अगर हमें सर्दी जुकाम के साथ फीवर भी आ रहा है तो हम किस तरह से इस कलर थेरेपी के थ्रू ठीक कर सकते हैं।